देख रहे हो क्या है? कितने का दिया है? 200 रुपये का। काम धंधा नहीं है सर, जी काम धंधा नहीं है सही बात है। काम धंधा नहीं है, बिल्कुल काम नहीं है। कुछ भी नहीं है। उड़ जाएगा ये है? पक्का? तो लाओ ये मुझे दे दो तुम। घर में कौन कौन है आपके? मेरे 2 लड़की हैं जी, जी किराए पे रहता हूँ। किराए पर रहते हो? तो चलो कोई और काम कर लो यार, ये पंछियों को देख रहे हो। ये कभी कभी करता हूँ मैं, तिलकपुर में रिक्शा चलाता हूँ जब लड़का पूरा कर पाता हूँ। अच्छा अच्छा, उड़ जाएगा ना ये? ये हो जाएगा। मगर तुम भी कहीं गुम हो।